कटक रे एक मेडिसिन फार्म उपरे राति अधिया चढ़ाऊ जबत है पुड़ा पुड़ा बेआईन कफ सिरप। कटक रे ड्रग्स कंट्रोल अबकारी विभाग मिलित चढ़ाऊ बेले विपुल परिमाण बेआईन कफ सिरप जबत होईछि। गत काली राति रे कटक सदर थाना अंतर्गत सुमांडी गाँव में थिबा एक मेडिसिन फार्म उपरे चढ़ाऊ करा जायतिला। बेआईन औषध किणिबा बिक्री और गच्छित रखिबा अभियोग रे अंचल कृष्णा मेडिसिन फार्म मालिक जयराम साहू सहयोगी प्रफुल्ल कुमार जेना को गिरफ्त करिछि अबकारी विभाग। फार्म 32 प्रकार बेआईन औषध सह विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करिछि। लाइसेंस प्राप्त यह मेडिसिन फार्म को सील कर दिया जाइछि। कटक रे एक मेडिसिन फार्म उपरे राति अधिया चढ़ाऊ जबत है पुड़ा पुड़ा बेआईन कफ सिरप। कटक रे ड्रग्स कंट्रोल अबकारी विभाग मिलित चढ़ाऊ बेले विपुल परिमाण बेआईन कफ सिरप जबत होईछि। गत काली राति रे कटक सदर थाना अंतर्गत सुमांडी गाँव में थिबा एक मेडिसिन फार्म उपरे चढ़ाऊ करा जायतिला। बेआईन औषध किणिबा बिक्री और गच्छित रखिबा अभियोग रे अंचल कृष्णा मेडिसिन फार्म मालिक जयराम साहू सहयोगी प्रफुल्ल कुमार जेना को गिरफ्त करिछि अबकारी विभाग। फार्म 32 प्रकार बेआईन औषध सह विपुल परिमाण कफ सिरप जबत करिछि। लाइसेंस प्राप्त यह मेडिसिन फार्म को सील कर दिया जाइछि।